तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन के बगल में आपको बेल आइकन दिखेगा, आप उसे प्रेस कर दीजिए। तो जब जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, रिले टेस्टिंग के पार्ट 2 वीडियो में आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक पार्ट 1 नहीं देखा है जिसमें मैंने रिले क्या होता है और कैसे वर्क करता है उसके बारे में बताया, तो आप उसको देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जा सकते हैं। तो पार्ट 2 में मैं आपको आज 3 पिन और 4 पिन रिले को टेस्ट करने का तरीका बताऊंगा। काफ़ी इजी है और मैं इसको दो तरीके से टेस्ट करने के लिए बताऊंगा कि अगर आपके पास मल्टीमीटर है तो आप मल्टीमीटर से कैसे टेस्ट कर सकते हैं, और अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो आप मल्टीमीटर से बिना मल्टीमीटर के भी कैसे टेस्ट कर सकते हो। तो अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारी गाड़ी में एक बैटरी होता है 12 वोल्ट की, जिसका आउटपुट 12 वोल्ट होता है। तो आपको कोई भी, आप गाड़ी से नहीं भी करना चाहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपके पास कोई भी 12 वोल्ट की बैटरी होनी चाहिए। बैटरी नहीं है तो 12 वोल्ट की डीसी आउटपुट होनी चाहिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं एक चार्जर यूज़ कर रहा हूँ जिसका आउटपुट 12 वोल्ट है। ये देखिए, इसका आउटपुट 12 वोल्ट 0.5 एम्पियर है और मैंने इससे दो वायर्स निकाल लिए हैं, प्लस माइनस, और इनके बीच का वोल्टेज आपका 12 वोल्ट है। तो आपके पास अगर ऐसा कोई चार्जर नहीं है तो आप सिंपली किसी भी गाड़ी की बैटरी, बाइक की बैटरी हो जाए या फिर आपके पास यूपीएस की बैटरी हो जाए जिसका आउटपुट 12 वोल्ट हो, आप उससे प्लस माइनस वायर निकाल लें। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इससे कैसे टेस्टिंग करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास मल्टीमीटर है तो मल्टीमीटर से कैसे टेस्ट करना है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये आपका 3 पिन रिले है। तो देखिए, ये आपका फ्लैशर का रिले है। ये देखिए, ये आपका फ्लैशर का रिले है और इसके बीच में क्या होता है, देखिए, जैसे कि मैंने पार्ट 1 पे इस डायग्राम को यूज़ किया था तो मैंने बताया था कि पिन नंबर 85 और 86 के बीच में रेजिस्टेंस होता है जिसका वैल्यू 50 टू 150 के बीच में होता है। बट ये जो आपका फ्लैशर वाला है, ये जो आपका फ्लैशर वाला रिले होता है, इसके बीच में जैसा कि आप देख सकते हैं, हमें इसके बीच में किसी दो टर्मिनल के बीच का जो रेजिस्टेंस होगा इसमें काफ़ी ज़्यादा होगा। लगभग 6000 से 7000 के बीच में होता है, मतलब 6000 ओम से लेकर 7000 ओम्स के बीच में इसका रेजिस्टेंस होगा। क्योंकि हम जब भी, ये फ्लैशर वाला रिले काम क्या करता है, जब हम गाड़ी को हम ओवरटेक करते तो लाइट को ज़्यादा कम ज़्यादा करते हैं स्विच से, मतलब हाई बीम लो बीम, हाई बीम लो बीम, मतलब सिग्नल देके हम गाड़ी को ओवरटेक करते हैं। तो उस केस में काफ़ी ज़्यादा हाई करंट इस रिले से फ्लो करता है। और आप जानते हैं कि गाड़ी की बैटरी, ये जो बल्ब होता है उसका रेटिंग 65 वाट से ज़्यादा रहता है, तो काफ़ी ज़्यादा करंट फ्लो करता है। तो आपको क्या करना है, जैसे आप देख सकते हैं मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर को आपको 20,000 ओम्स में सेट करना है। देखिए, 20,000 ओम्स है, 20K, आपको 20,000 पे सेट करना है। और हमें किन्हीं दो टर्मिनल के बीच में चेक करना है कि हमें कहाँ पे 6000 से लेके 7000 ओम्स का रीडिंग मिल रहा है। एक्चुअली क्या होता है, आप किन्हीं दो टर्मिनल के बीच में चेक करेंगे इसमें तो आपको 6000 से 7000 के बीच ही दिखाएगा, बट दो टर्मिनल के बीच में सबसे कम रीडिंग दिखाएगा वही आपका दो टर्मिनल 85 और 86 होगा। मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं, अभी मैं दो टर्मिनल के बीच का रेजिस्टेंस चेक करूँगा। आप देखिएगा कितना रीडिंग दिखा रहा है। पहले मैं इन दोनों के बीच का चेक कर रहा हूँ। देखिए, 6940 के आसपास इसका रेटिंग दिखा रहा है। अभी मैं फिर इन दोनों टर्मिनल के बीच में आपको चेक करके दिखाता हूँ कितना दिखा रहा है। 7600 ओम्स के आसपास दिखा रहा है। और इन दोनों टर्मिनल के बीच भी चेक करता हूँ। ये देखिए, 6570, मतलब सबसे मिनिमम यही दो टर्मिनल के बीच में दिखा रहा है। मतलब आपका 85 और 86 ये दो टर्मिनल है। तो आप ऐसे पता कर सकते हैं मल्टीमीटर से कि आपका 85 और 86 टर्मिनल ये है। और एक बात, अब आपका अगर यहाँ पे कुछ देखिए, आप यहाँ एल लिखा हुआ है। एक और चीज़, अगर आपको वहाँ पे मल्टीमीटर नहीं भी है तो आप कैसे सिंपली यहाँ से, अगर एल लिखा हुआ है तो कैसे आप पता कर सकते हैं कौन सा टर्मिनल कौन सा है। आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे एल लिखा हुआ है, मतलब एल का लेफ़्ट वाला, ये वाला एल का ये जो है, ये लेफ़्ट, मतलब इस टर्मिनल से इस टर्मिनल का लेफ़्ट हुआ इस साइड, तो ये वाला जो टर्मिनल आपका, ये आपका 86 होगा। प्लस वाला ये आपका 86 होगा, ये आपका 85 होगा। मतलब
इस टर्मिनल का लेफ़्ट ये जो भी होगा ये आपका 86 होगा, और इस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप टर्मिनल इधर उधर करके भी लगा देंगे तो फ्यूज़ नहीं करेगा। तो मैं आपको एक बार बताता हूँ कि आप आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो आप कैसे टेस्ट करेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया था कि आपको बैटरी से 12 वोल्ट का आउटपुट लेना है ऐसे करके। तो ये वाला टर्मिनल आपका 86 है, ये आपका 85 है। इस पर हम 12 वोल्ट की सप्लाई देंगे। पहले मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि इन दोनों टर्मिनल के बीच का कितना दिखा रहा है रीडिंग। ये देखिए मैंने अभी 20 वोल्ट पे सेट कर दिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों के बीच का रीडिंग कितना दिखा रहा है। ये देखिए 11.92 वोल्ट दिखा रहा है, जो कि 12 वोल्ट के आसपास ही है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम ये रिले लेंगे। देखिए अब वो क्लिकिंग की आवाज़ आएगी जैसे हम इसे सटाएंगे। तो देख सकते हैं अगर आप जब भी बैटरी से इन दो टर्मिनल को टच करेंगे तो क्लिकिंग की आवाज़ नहीं आ रही, तो आपका ये रिले ख़राब है। अब मैं आपको 4 टर्मिनल वाले जो 4 पिन वाले रिले हैं इसको टेस्ट करने का तरीका बताऊंगा। जैसा कि मैंने इस डायग्राम में बताया था, 85 और 86 के बीच में आपका 50 से लेकर 150 ओम रेजिस्टेंस होगा। तो आपका जो 4 टर्मिनल वाला है रिले, इसके जो 2 टर्मिनल होंगे जो 85 और 86 होगा, उसके बीच का जो रेजिस्टेंस होगा वो 50 से 150 के बीच में होगा। तो मैं आपको पहले मल्टीमीटर से टेस्ट करके बता देता हूँ कि कैसे आपको टेस्ट करना है। तो इसे हम 200 ओम्स पे सेट करेंगे। देख सकते हैं 200 पे सेट है। अब हम लेंगे किसी 2 टर्मिनल के बीच पे हम इसका चेक करेंगे कि कितना दिखा रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी 1 दिखा रहा है, कुछ भी रीडिंग नहीं दिखा रहा है क्योंकि ये सर्किट ओपन है। हम इससे चेक करेंगे, यहाँ भी अभी ओपन 1 ही दिखा रहा है। अब हम इन दोनों के बीच का भी टेस्ट कर ही लेते हैं। ये देखिए 144 दिखा रहा है, जो कि 150 के बीच पे है। बट हम चेक करेंगे कि सबसे कम रेजिस्टेंस कहाँ दिखा रहा है, और तो कहीं नहीं दिखाएगा। ये जो 4 पिन वाले होते हैं इसमें 2 ही के बीच में आपको रेजिस्टेंस शो करेगा, बाकी सब में 1 दिखाएगा। देखिए तो फ्रेंड देख सकते हैं इन्हीं 2 के बीच में आपका रेजिस्टेंस दिखा रहा है 144। तो आपका यही 2 टर्मिनल 85 और 86 है। एक और चीज़ आप यहाँ जब ध्यान से देखेंगे तो यहाँ लिखा भी हुआ है आपका 85 और 86। देखिए ये देखिए ये वाला टर्मिनल पे आपका 85 लिखा है, ये टर्मिनल 86 लिखा है, मतलब 86 ये प्लस है, ये 85 माइनस है। अगर कोई आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो कैसे टेस्ट करेंगे। 12 वोल्ट का आउटपुट लेना है। मार्किंग अगर नहीं भी है तो किसी 2 के बीच में भी आप अगर सटा देते हैं वायर को तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए जैसे मैं सटा कर आपको दिखा देता हूँ, देखिए कुछ वर्क नहीं कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप देखिए मैं आपको 85 और 86 के बीच में सटा के दिखाता हूँ, क्लिकिंग की आवाज़ आएगी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं इसे क्लिकिंग की आवाज़ आ रही है। मैं इसमें टर्मिनल चेंज करूँगा फिर भी इसमें क्लिकिंग की आवाज़ आएगी। देखिएगा ये जो रिले होता है जिसमें दोनों टर्मिनल में कोई प्लस माइनस का डिफरेंस नहीं है, तो इसे हम बाई डायरेक्शनल रिले कहते हैं, ठीक है। और ये जो रिले है ये आपका यूनी डायरेक्शनल है, इसमें एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो करता है। मैं आपको दिखा देता हूँ क्यों। जैसे कि मैंने बताया था ये आपका 86 है, ये प्लस है, तो प्लस वाला वायर इस पर लगाएंगे, रेड वाला माइनस वाला इस पर लगाएंगे। देखिए इस पर क्लिकिंग आवाज़ आ रही है। अब मैं टर्मिनल चेंज करूँगा तो क्लिकिंग की आवाज़ नहीं आएगी। ये देखिए इसमें क्लिकिंग की आवाज़ इसलिए नहीं आ रही है क्योंकि क्या होता है, इस पर आपका एक डायोड लगा होता है सर्किट में, जो कि सिर्फ एक ही डायरेक्शन में करंट को फ्लो करने के लिए अलाउ करता है। और इसके अंदर में किसी तरह का डायोड नहीं होता इन दोनों टर्मिनल के बीच में, तो इसमें दोनों डायरेक्शन में करंट फ्लो कर जाता है। तो फ्रेंड्स अभी तो ये पार्ट 2 में मैंने 3 टर्मिनल और 4 टर्मिनल जो रिलेज थे उनका टेस्टिंग बता दिया है। और अब आप अगर पार्ट 3 देखना चाहते हैं जिसमें मैंने 5 टर्मिनल और 7 टर्मिनल रिलेज का टेस्टिंग बताया, तो उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप वहां जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो चलिए थैंक यू वंस अगेन फॉर वॉचिंग माई वीडियो। जय हिंद, जय भारत।